छींका है। ये सिर पे जाके करो ना, मेरे ऊपर क्यों कर रहे हो? गलती से हो गया, सॉरी। जाओ के बाद चलें, सॉरी। मैं आपको क्या बताऊं, ये क्यों किया आपने? वो शदीद फ्लू हुआ है ना, बुखार हुआ है। मेरे ऊपर तो क्यों कर रहे हो? लॉगिन कीजिए mithunchaudhary.in पे। क्या मसला है? आपने ये क्या हरकत की? क्या है? छींक क्यों मारी है मेरे को? छींक आई थी तो छींक कर दी। साइड में करनी थी ना, मेरे ऊपर क्यों कर रही है? बेसिकली मुझे ना बहुत दिनों से फ्लू हुआ है, तो इसलिए पता नहीं चलता, अचानक से छींक आ जाती अचानक से आते नहीं, पहले आपको कॉल करे कि मैं आ रही हूँ तो आप साइड पे हो जाइए, फिर करेंगे आप। है। नहीं, कॉल की तो बात नहीं है, लेकिन अब आ गई, बहुत बीमार हूँ। आई एम सॉरी। लाइट फोन नजर नहीं आता, देख के सो लो, एक साइड पे चल लो। एक्सक्यूज मी, एक्चुअली मैं यहाँ पे न्यू हूँ मुंबई से, तो वाटर पॉइंट किधर होगा? एक्चुअली मेरे को सुनने में थोड़ा दिक्कत होता है। नहीं बोलो। जैसे आप जो बोल रहे हैं ना, सुनने में थोड़ा दिक्कत होता है। तो मैं वो मुंबई से आया हूँ। हाँ। यहाँ वाटर पॉइंट के जैसे पानी भरना था, बोतल में ख़त्म हो गया। वाटर पॉइंट सर मेरे को मालूम नहीं, उधर सिक्योरिटी है ना उधर को मार। ये क्या कर दिया आपने? क्या हुआ है? आप पे गिर गया? सॉरी, आपने मेरी शर्ट गंदी कर दी है, मेरे मुंह पे भी आए हैं छींटे हैं आपकी छींक की। आई एम सो सॉरी बोना, मुझे बहुत दिनों से ना फ्लू हुआ है, बहुत गंदे वाला, तो इसलिए कहीं भी छींक निकल जाती है। मुझे नहीं पता था कि आप साइड पर हैं, वो अचानक से छींक आई। पता नहीं, एक तो शायद मुझे कोई याद करा या मुझे फ्लू हुआ है। आई एम सो सॉरी। गंदा तो नहीं हुआ? हो गया है, शर्ट गंदी हो गई है। चलो कोई बात नहीं, इनविजिबल होता है थूक। थूक का कौन सा रंग होता है? और वैसे भी मेरा तो थूक इतना मीठा है, मेरी मामा कहती है निम्रा का थूक बहुत अच्छा। क्या हो गया आपको? देखने सकती थी आप, मेरे ऊपर सारा आपने छींक दिया। आई एम सो सॉरी वो ना, मुझे ना सुबह से कोई याद, मेरी शर्ट क्या साफ हो जाएगी दोबारा से? मेरे ना सुबह से मुझे कोई याद कर जा रहा है, छींकों पे छींक आ रही है। आपको कोई याद करा तो मेरी शर्ट तो ना खराब करें ना, आप थोड़ा साइड पे हटके भी छींक सकती है, पीछे छींक ले। मुझे पता ही नहीं चला कि छींक आ रही है, अचानक से आ गया। हजार में छींक को कहा है कि तुम बता कर आकर दरवाजा खड़का के आकर। बता के आ सकती है, तो नेचुरली चीज है यार। अब नेचुरली तो है। चलें, सॉरी, आई एम सो सॉरी। आपके ऊपर नहीं कर रही, मैं तो चल रही हूँ। पठान मूवी में नहीं देखा हूँ। पठान मूवी नहीं है, मैं बोला पानी का पॉइंट जो है। अरे मतलब इसलिए नहीं देखा क्योंकि उसमें आवाज़ ही नहीं था मूवी में। टैंक नहीं है, टैंक तो है ना। फिटनेस देख पागल हुई लड़कियां, बोली शादी करूंगी तो सिर्फ मिथुन से। अच्छा, ये क्या किया आपने? तमीज नहीं है आपको? सॉरी बोला, फ्लू लगा हुआ। बहुत जोर से ना, तो आप थोड़ा साइड पे होके करती। वो बता कर थोड़ी आई है, छींक अचानक से आ गई है। सॉरी, अब नहीं करूंगी। बोला इतना सुंदर लड़का नहीं रह सकता। सलमान खान नहीं था, शाहरुख खान है लीड। बिल्ली और कुत्ते की हुई शादी, बारात में जुटे कई गधों और घोड़ों में हुई झड़प। अच्छा सॉरी, वो लगा है।